दोस्तों आप लोगों ने मूवी में काफी अलग अलग तरह के साउंड इफेक्ट सुने होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि ये साउंड इफेक्ट कैसे बनाया जाता है? अगर नहीं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, आपको पता चल जाएगा। लेकिन उससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना। तो चलिए देखते हैं।